तो दोस्तों अब आई है बड़ी ही कमाल की स्पोर्ट्स ऑफ़र। और स्पोर्ट्स मिनी जो है वो रिक्शा आ चुका है। स्पोर्ट्स मिनी इसको आप गाड़ी भी कह सकते हैं। इसमें जो है वो 5 सीट्स हैं, जिसमें जो है वो 3 पिछले हिस्से में सीट्स हैं और 2 जो है वो एक ड्राइवर और एक उसके साथ जो है वो सीट है। तो 5 सीटर ये जो है वो मिनी स्पोर्ट्स गाड़ी है, जिसको आप सिर्फ 40,000 रुपये में जो है वो बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने इस ऑफ़र को जो है वो हासिल करना है तो आप जो है वो डिस्क्रिप्शन में जो है वो नंबर आपको मेंशन कर दिया जाएगा। आप उस से जो है वो आप उस कॉन्टैक्ट पे आप रब्ता कर सकते हैं। और अगर आपको ये ऑफ़र अच्छी लगी हो और जो है वो मिनी गाड़ी आपको जो है वो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें। बहुत बहुत शुक्रिया सब भाइयों दोस्तों का।